दोस्तों, आपका स्वागत है फिर से मेरे YouTube चैनल पे जिसका नाम टेकी अनबॉक्स। आज मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ एक बोट का स्पीकर 5 वोट का है और आज आपके सामने करूँगा एक अनबॉक्स। आज मैं आपको पहली झलक दिखाता हूँ बोट के। आजकल डेली लाइफ में ब्लूटूथ स्पीकर की बहुत ज़्यादा रेटिंग बढ़ती जा रही है। ब्लूटूथ स्पीकर की अब हैंड फ्री तो कोई लेता ही नहीं आजकल। आपने भी देखा होगा, हैंड फ्री तो ज़माना बीत चुका है, ज़माना ख़त्म हो गया हैंड फ्री का। अब हर चीज़ वायरलेस हो गया है, तो इसलिए मैं आपके लिए लेके आया हूँ आज बोट का स्पीकर। वही वायरलेस ही है, वायरलेस है तो ब्लूटूथ बोट का स्पीकर। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये है बोट का स्पीकर, देखिए गाइस कैसा लग रहा है बोट का स्पीकर। आज इसकी अनबॉक्स करूँगा आपके सामने और दिखाऊंगा इसके फीचर्स, यूजेस, रिव्यू, अनबॉक्स, ऑल ऑफ दिस, सारा कुछ इसका आपको दिखाऊंगा मैं। कैसा मटेरियल है, कैसा मटेरियल नहीं है, आपको लेना चाहिए, लेना नहीं चाहिए, साउंड कैसा है, कैसा नहीं है, पूरा रिव्यू आपके सामने दूंगा इस स्पीकर का। चलिए आज हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये है बोट का स्पीकर जो मैं आपके सामने दिखा रहा था अभी। चलिए हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। पहले अनबॉक्सिंग करने से पहले इसके जो बॉक्स है इस पर देख लेते हैं इसमें क्या क्या लिखा है, क्या क्या हमारे मतलब की चीज़ है गाइस। जैसे कि हम देख सकते हैं इसमें गाइस, इसमें खास तो खैर कुछ नहीं लिखा है। इसमें मैन्युफैक्चरिंग लिखी है, इसका MRP लिखी है, जैसे कि आप देख सकते हो 1 ईयर की वारंटी लिखी है और इसका फ़ोन नंबर लिखा है, मुंबई महाराष्ट्र का पिन कोड। और ज़्यादा खास नहीं है, ये मेन ऑफिस है, इसका हेड ऑफिस है। और बोट है और कुछ नहीं लिखा यहाँ पे। पैकिंग और कंटेंट लिखा है। स्टोन 260 स्पीकर है, माइक्रो USB केबल है, यूज़र मैनुअल है, बाकी और कुछ नहीं है। चलिए गाइस टाइम में वेस्ट करते हुए हम इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। गाइस ये स्पीकर हमारा जो आपको मैं अभी, ठीक है गाइस ये स्पीकर हमारा आप देख सकते हैं। हम इसको साइड रख देते हैं, साइड रखते स्पीकर को जरा और देखते हैं क्या क्या निकलता है गाइस। ये हमारा इसका बिल है जहाँ से हमने परचेज़ करा है, ये बिल है हमारा। और साइड रखते हैं बिल। ये है हमारा यूज़र मैनुअल। वारंटी कार्ड है सर, सॉरी गाइस, ये वारंटी कार्ड हमारा 1 ईयर वारंटी कार्ड, यूज़र मैनुअल, तो दोनों मिक्स है गाइस। ये हमारा, ये है गाइस हमारा यूज़र, ये है हमारा वारंटी कार्ड, ये है गाइस हमारा यूज़र मैनुअल। आप देख सकते हैं ऐसा कुछ खास है नहीं। और ये हमारी है चार्जिंग केबल, बोट की चार्जिंग केबल है। वैसे बोट लिखा नहीं है लेकिन क्वालिटी अच्छी है गाइस केबल की। तो साइड रख देते हम स्पीकर देखते हैं, उसका टेक्सचर देखते हैं गाइस। आगे आप टेक्सचर देख सकते हैं, कलरफुल टेक्सचर है। देखिए गाइस आपको जूम करके पूरा दिखाऊंगा। ये बोट की ब्रांडिंग है, ये ओरिजिनल स्पीकर है गाइस, चाइनीज़ नहीं है, ओरिजिनल है, ठीक है गाइस। टेक्सचर पूरा रबड़ का है। पीछे ये लिखा हुआ मॉडल नंबर स्टोन 260 है और 1 एम्पेयर इनपुट आउट, जो इनपुट है हमारा 5 वोल्ट 1 एम्पेयर चार्ज होता है। और मेड इन PRC है, PRC मीन्स चाइना, मेड इन चाइना है प्रोडक्ट है, ठीक है गाइस। और ये इसका देखते हैं गाइस क्या है इसमें। गाइस ये है चार्जिंग पॉइंट, ये मेमोरी कार्ड है, माइक्रो SD लगता है कार्ड इसमें। और चार्जिंग पॉइंट ये दे रखा। और ये है आपका, यह आपका बटन, ये आगे पीछे करने के लिए, स्टॉप करने के लिए, ये पॉज करने के लिए, ठीक है। ये हैंग के लिए गाइस, जैसे कि आप देखते हैं ये है, ये आपका है हैंग करने के लिए, कहीं भी हैंग कर सकते हैं आसानी से। हम बैग में कर सकते हैं या किसी खूंटी पे टांग सकते हैं हम, जैसे कहा जाए तुम। ये गाइस टेक्सचर अच्छा है और ये गाइस वाटर रेजिस्टेंट भी है, IPS 5 रेटिंग के साथ में है। कंपनी क्लेम करती है। अब ब्लूटूथ 5.0 है गाइस इसमें, और IPS 5 रेटिंग जो आपको बता दिया। और 5 आवर की बैटरी है, 4 to 5 आवर्स की
बैटरी बैकअप इसमें कंपनी कहती है और 2 घंटे में चार्ज कर देता है पूरा। और स्टॉक प्रूफ भी है, कंपनी भी कहती है स्टॉक प्रूफ भी है ये स्पीकर। और माइक फॉर कॉल के लिए भी बढ़िया है, कॉल के लिए भी है, आप कॉलिंग भी उठा सकते हैं, इसमें कॉलिंग कर सकते हैं आराम से। और HDMI माइक्रो सपोर्ट मैंने आपको दिखाई दिया और हैंग करने के लिए है ही सब कुछ, ये देख सकते हैं गाइस। चलिए हम इसे चला के देखते हैं गाइस, ज़रा साउंड चेक करते हैं ज़रा। गाइस चला के देख रहे हैं, ज़रा वेट करिए। गाइस ये आ गया बोल्ट स्टोन 260, ये करेंगे हम इसको पेयर। साउंड फुल, मैं आपको चेक कराता हूँ ज़रा कॉल करके। Welcome to Airtel. Airtel 5G Plus is now live. कृपया अपनी IVR की भाषा चुनें। हिंदी के लिए 1 दबाएं। For English, press 2. पंजाबी ਲਈ 3 दबाओ। गाइस ये साउंड क्वालिटी है, बाकी आपको सॉन्ग सुना के सॉन्ग तो प्ले नहीं कर सकता गाइस। ये गाइस आप देख रहे हो तो आपको पता भी होगा सॉन्ग प्लेइंग क्यों नहीं कर सकता मैं, आपको YouTube म्यूज़िक सुना सकता हूँ। अब ज़रा YouTube म्यूज़िक कहाँ गया, ये गाइस ऐसे वर्क करता है। गाइस आपको साउंड कैसा लगा उसका गाइस मैं आपको इतना बताना चाहूँगा, ये वाटर रेजिस्टेंट तो है, लेकिन आप ये सोच के बैठो कि आप स्विमिंग पूल में जा रहे हो, इसे नहला रहे हो साथ में, तो गाइस ये ख़राब हो जाएगा कुछ समय तक। वाटर रेजिस्टेंट तो ये सोच सकता है, 5 IPS 5 रेटिंग तो ये कंपनी क्लेम करती है। लेकिन आप ये सोच के बैठो कि वही बोट का स्पीकर ले आओ, फिर समुद्र में नहलाओ, स्विमिंग पूल में नहाने जाओ, वाटर पार्क जाओ, इसे नहलाओ, तो ये गाइस से ख़राब हो जाएगा। थोड़ा बहुत पानी तो सोख सकता है, इसका टेक्सचर तो अच्छा है, ऊपर कपड़े का टेक्सचर है उसका पूरा, और ये पूरा रबड़ है, पूरा रबड़ है, और ग्रिप भी बना के रखता है गाइस, ये को बताना चाहूँगा। ठीक है गाइस, चलिए मिलते हैं। गाइस इसकी अनबॉक्सिंग आपको कैसी लगी मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना गाइस, और बटन को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ये नीचे जो दे रखा है सब्सक्राइब बटन नीचे जो दे रखा है सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। ये आपके अपने भाई का चैनल है, हम दोबारा मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो साथ में। जय हिंद जय भारत।